दोपहर का समय था। रॉकी अपने छोटे बेटे बिल्लू के साथ बगीचे में टहल रहे थे। बिल्लू बहुत खुश था। घर लौटकर रॉकी सो गए। तभी बिल्लू ने शरारत की सोची। उसने कमरे से हरे रंग के गोल मुंह और नुकीले दांत वाले कीड़ों का डिब्बा उठाया और बगीचे के पीछे गड्ढा खोदकर सारे कीड़े उसमें डाल दिए। फिर उसने नीला लिक्विड मिलाया। अचानक सारे कीड़े बहुत बड़े हो गए और बिल्लू पर हमला कर दिया। शोर सुनकर रॉकी जागे। उन्होंने लाल लिक्विड पीकर विशाल रूप धारण कर लिया और सारे कीड़ों को पकड़कर उसी गड्ढे में दफना दिया। अंत में रॉकी ने बिल्लू को सीने से लगा लिया। इन बहादुर पापा के लिए लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है।